one second. Some of the ladies can come this side. It's very imbalanced. Sure. I'm feeling left out. No, you're happy. It's all. Yeah. Thank you. Thank you. Just listen, Anusha, just pull this for 10 minutes. She has to leave. Yeah, yeah. Then she'll leave, we'll continue. We welcome Divya and Dilbagh Singh ji for this Lohri event. And this festival we are celebrating, and it's actually a learning platform for Cuckoo Tales. This is going to be a first public program for us. It's a big event, actually. We started with small, and it has become very big with all celebrities together. The spirit of oneness to celebrate together, that is our USP. Gurpitri, how does it feel? You've done so many events before, and this we've got him to have the whole audience is dancing now. So, kaise lag raha aapko? Yeah, so first of all, I like to congratulate Cuckoo Tales for getting us this opportunity to do this event. And a big, big, big thank you and a warm hug to Divya ji that she has squeezed time to come here today, and I owe you that. Thanks to my dear friend Dilbagh Singh ji, who's come all the way from Delhi for this event. And big thanks to Radisson Hotel, Vishal Kapoor ji, for giving us this platform to, you know, do this press conference and many other opportunities, like making Dilbagh ji stay here. And thank you for all your hospitality. And thank you, Anusha, for getting you all here. And we are doing this press conference for our event because everybody involved matters. So mere liye aaj bahut hi khushi ka din hai ki hum sab ek hoke ek aisa event kar rahe hain jo mere religion se mein bahut zyada importance rakhta hai. Lohri festival hamari NGO ki taraf se jitne bhi humne aaj tak programs kiye hain, events kiye hain, wo bahut hi successful rahe hain. So aaj is press conference ke madhyam se main sabko yahi bolna chahungi ki please join us for this event, come celebrate this festival with us. कोविड के बाद आई थिंक मुंबई में ये पहला एक इतना बड़ा पंजाबी फंक्शन होने जा रहा है. सो इट्स द फीलिंग ऑफ वननेस बिकॉज किरण फडनेस जी, शी बिलीव्स इन पंजाबी पंजाबी रिलीजन, पंजाबी कम्युनिटी. दे वांटेड टू डू दिस विद हर पार्टनर गुरदीप जी. सो ऑल ऑफ यू प्लीज प्रमोट दिस इवेंट एज मच एज यू कैन. थैंक यू दिव्या जी, इट फील्स सो ब्यूटीफुल टू सी यू एवरी टाइम. कुड यू प्लीज विशेस फॉर लोहड़ी एंड टेल अस हाउ इट फील्स बीइंग हियर? Well, I think I must wish everyone and ourselves, because Lohri हमारे लिए नया साल होती है, नई शुरुआत होती है. And as Gurpreet just said कि बहुत वक्त के बाद Lohri celebrations किए जा रहे हैं. So I would really like to wish all the best to Cuckoo Tales. This is your first venture, और first Lohri के साथ शुरू करना और ज़्यादा खूबसूरत बात है. And this is my very, very dear friend Gurpreet. So I am really, really very happy that she is a part of this venture, and lovely meeting you. Ji pehli baar mile hain, but it feels really nice. Thank and you. Lohri ch hor zyada khoob sariyan ronkan, and Anusha is always a pleasure, and thank you so much for the lovely welcome that you've given us. So I think, being a Punjabi myself, for me Lohri is very special. If I had been here, I would have been there tomorrow with yes. you all, but main kal हूँ नहीं यहाँ पर, तो इसलिए आज यहाँ आप सबके साथ मुखातिब हूँ. और सबको बहुत सारी शुभकामनाएं देना चाहूँगी, तहे दिल से शुक्रिया. एंड हैव अ फैबुलस ईयर. मुझे लगता है जितनी रौनक, जितने जो हम इसे मनाएंगे, पंजाबी तो रौनकों के लिए जाने जाते हैं, तो आई थिंक वो फ्लेवर, वो एक फेस्टिव सीजन सेट हो जाएगा. सो ऑल द बेस्ट एंड बेस्ट विशेस टू माय डियर फ्रेंड्स एंड टू दिलबाग. थैंक यू दिलबाग जी. मैं आपके पास तो आऊंगी पहले, मैं बाकी जी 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 हीरो हमेशा लास्ट में बोले का मजा आता है. विशाल जी, आप बताइए, हाउ डस इट फील टू बी एसोसिएटेड? फर्स्टली अ वेरी वार्म वेलकम दिलबाग भाई टू रैडिसन ब्लू मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट. दिलबाग भाई जो हमारे हैं ना, दिलवाले हैं.
और दिल्ली में भी रैडिसन में वी हैव यू नो बीन एसोसिएटेड टुगेदर. दिस अगेन अ ब्रांड न्यू प्रॉपर्टी. आपका तहे दिल से मेरा जो है मेरी टीम की तरफ से स्वागत है. थैंक यू वेरी मच. और मुझे मालूम है कि ये जो लोहड़ी का इवेंट हम लोग साथ मिलकर कर रहे हैं, जैसे कहते हैं चक्कर फटे, वी विल डेफिनेटली रॉक इट एंड आई एम श्योर पीपल आर क्रेजी अबाउट यू, योर म्यूजिक एंड वी विल डू वेरी वेरी वेल. ऑल माई वेरी बेस्ट यू एंड थैंक यू गुरप्रीत जी. Ma'am, thank you so much for gracing it along with us. Thank you. And he definitely started. Thank you so much and congratulations to you for your first venture. Yeah. And I think it's a big opportunity because Lohri, as you said, it's after COVID, we are doing something. Yes. And hum log jo mante hain, because I'm also a Kapoor, you know, ek change of season hota hai. Yeah. Aur ek natural celebration ka ek mood hota hai. Hoteliers hum log kuch na kuch karte hi rehte hain, Lohri ke upar bhi celebration karte hain. But it's a change of season and time. And thank you so much and very warm welcome once thank again. You, thank you. Thank to you. Have you with us. Thank you so much. Thank Sima you. So much. Thank you, sir. Sima ji, aap bataiye, kaise lag raha hai? Like you said, ki hamara pehla venture hai Cuckoo Tales. Toh hum isme ye sabko pata hai Lohri hum kyun celebrate karte hain, kyunki this the start of the new season, the farmers, the everybody celebrates, they come together celebration. And after so much so time, depressing time in COVID and everything, we want something to celebrate. Apne aap ko express kare, please come tomorrow. I'll enjoy our festival and be part of it and chak de patte lab de gili. Dilbagh ji ke bare mein sabse beautiful baat ye hai, the moment unko pata chala ki aisa ek show ho raha hai to unhone dil se haan kaha. It is very important. Artist to perform kar lete hain par dil se jude hue wo dilbagh hi ho sakte hain. Sir, aap bataiye kaise lag raha hai aaj? मुझे सबसे पहले आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया. मैं माफ़ी चाहता हूँ, मैं थोड़े साल लेट हुआ, थोड़े साल आपको भी माफ़ी, बिकॉज मेरे 1-to-1 इंटरव्यू पर चल रहे थे. तो आई एम वेरी एक्साइटेड. इससे पहले बॉम्बे में बहुत काम किया, बहुत शोज़ किए हैं, पर ऐसी पहचान, ऐसा नाम नहीं हो पाया. और मैंने फिल्मों में भी गाया है, मैंने बहुत अच्छे अच्छे शो भी किए हैं. बैसाखी का भी शो किया था हमने आज से कुछ साल पहले. पर ये कुछ खास है. ये खास इसलिए भी है कि कुकू टेल की शुरुआत हो रही है सबसे पहले, और नॉर्थ में और पूरे इंडिया में ये फेस्टिवल की शुरुआत होती है. ये पूरा जो मंथ होता है, मंथ के मिड से हमारा जो देसी मंथ होता है वो शुरू होता है. तो ये फेस्टिवल जो है वो आने वाली खुशियों के लिए होता है कि जो आने वाली नस्लें और फसलें हैं वो अच्छी उगें. तो नस्लें हम हैं, फसलें आपकी हैं, जो आप लगा रहे हैं ये वाली फसल जो नई. तो ये इसका वेलकम के लिए है, और जो इससे पहले हुआ उसका भी थैंक यू बोला जाता है. तो आई एम वेरी एक्साइटेड. मुझे ऐसा लग रहा है कि आफ्टर कोविड जब हम सब लोग एक बार फिर से इकट्ठे होंगे, एक अच्छी गैदरिंग होगी, एक अच्छा शो होगा, तो लोग वो जो मोमेंट है जिसमें लोग बड़े डिप्रेस थे, लोग बड़े परेशान रहे हैं, क्योंकि बिकॉज मुझे मैंने ये देखा है कि कोविड में सभी लोगों ने जो भी 2019 से पहले किया वो ज़ीरो हो गया. आपकी कोई भी बड़ी अचीवमेंट लोगों के जहन में नहीं रही. आपको फिर से उनके दिलों में घर बनाना पड़ेगा, आपको फिर से नई एक शुरुआत करनी पड़ेगी. तो वो एक शुरुआत है जो कुकू टेल ने शुरू करी, गुरप्रीत जी ने मुझसे शुरू कराई, दिव्या जी हमारे साथ आई है, तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है. मैं इनका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, और मैं सबसे पहले आके मैंने इनसे माफ़ी मांगी कि मैं लेट हुआ, मुझे माफ़ करो, क्योंकि मैं दिल से माफ़ी मांगी है. और विशाल भाई ये मेरे पुराने दोस्त हैं दिल्ली से, रेडिसन में ही इनका था, अभी वहाँ पर जीएम थे, बहुत अच्छा प्यार था. तो आज इन्होंने ये हमारे हॉस्पिटैलिटी पार्टनर बने हैं, उसके लिए भी बहुत बहुत थैंक यू वेरी मच. और आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया. बहुत एक्साइटमेंट है. मैं चाहता हूँ कि आप सभी लोग ये 12th of January को जो शो हो रहा है लोखंडवाला ग्राउंड में, वहाँ पर सभी लोग, आप सभी लोग स्पेशली आइए, ताकि बिकॉज आप ये डिजिटल माध्यम जो है इससे ये और एक्सपेंड होगा, और ज़्यादा लोग इसको देखेंगे. जितने लोग वहाँ पर आएंगे वो तो देखेंगे ही, पर आपकी वजह से पत्नी लाखों लोग अपने घरों में बैठ कर इस एंटरटेनमेंट को देखेंगे. हो सकता है उनको भी थोड़ी खुशी मिले वहाँ से, और डेफिनेटली मिलेगी. मुझे विश्वास है अपने काम पर, मुझे यकीन है कि मैं जो करूँगा उससे लोगों को खुशी मिलेगी. मुझे भी विश्वास है इनके काम पर. अब दिलबाग जी आप बैठी हैं, तो चार सवाल आपसे पूछा जाए. जी, बॉम्बे में कॉस्मोपॉलिटन क्राउड है, पंजाबी के अलावा देयर आर लॉट ऑफ अदर पीपल आल्सो आर कमिंग, तो किस तरह के गाने आपसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं? मैं सामने जो ऑडियंस है उसके हिसाब से गाता हूँ. अब मैंने तनु बट्स मनु टन में मेरा गाना है मारी गली, वो मैंने गुजराती में गाया है. तो आई डू लॉट्स ऑफ शो इन राजस्थान, तो मुझे राजस्थानी गाने भी आते हैं, तो मैंने गुजरात के गाने भी आते हैं. मैंने बहुत साउथ इंडिया में बहुत सारे शोज़ किए हैं, मुझे उनके गाने भी आते हैं. तो मैं कॉस्मोपॉलिटन है इसलिए मैं बिल्कुल भी डरा नहीं हुआ, और ऐसा नहीं हुआ कि ये बिल्कुल पंजाबी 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 चलेगा इसमें को, बिकॉज मैंने पहले भी बताया, अभी फिर बताता हूँ कि ये जो फेस्टिवल है ऐसा नहीं कि नॉर्थ इंडिया का फेस्टिवल है, ये पूरे देश का फेस्टिवल है. कहीं इसको ओणम बोला जाता है, कहीं इसको पोंगल बोला जाता है, कहीं मकर संक्रांति बोला जाता है, और नॉर्थ इंडिया में इसको लोहड़ी बोला जाता है. तो वही है फसलों
और नस्लों के आने वाले की खुशी में होता है और नए लोगों का वेलकम होता है। तो मुझे ऐसा होगा कि ये शो में कि हम इतने सारे गाने गाएंगे कि सबको ये लगेगा कि ये शो नॉर्थ इंडियन के लिए नहीं, साउथ इंडियन के लिए भी है, गुजरात के लिए भी है, राजस्थान के लिए भी है, नॉर्थ ईस्ट के लिए भी है, सबके लिए है। तो मेरी प्रिपरेशन पूरी बहुत बढ़िया है। सर आप फोक भी बहुत अच्छा गा लेते हो, क्या आप दो लाइनें किसी भी गाने का गा सकते हैं कि आपको मजा आ जाए? हाँ जी। हो जिंद माई बाज तेरे, हो जिंद माई बाज तेरे, कुमलाइया के तेरिया लाडलियां, हो तेरिया लाडलियां पर जाइया के बाके फिरन कदे, हो बागी फिरन कदे ना आइया के एक पल बह जाना, हो एक पल बह जाना मेरे कोल, तेरे मिठड़े नी होए, हो तेरे मिठड़े नी लगदे बोले। तनु बट्स मनु में मैंने आरडीपी के साथ ये गाना किया था और इसमें मैंने गुजराती पार्ट गाया था। ये बड़ा ट्विस्ट है, बींग अ सरदार मुझसे गुजराती गाने को बोला गया, मैंने लगा सी मैंने पंजाबी बोलने कह गए कि पंजाबी गाना गाना, लेकिन उसमें मुझे गुजराती पार्ट दिया गया और क्योंकि मैं थोड़ा सा गुजराती जानता हूँ, थोड़ी सी बिल्कुल लिटिल बिट, तो उसका मैं अपना पार्ट गाता हूँ आपके लिए। हो तू छोकरी होनी सते नाच रही छे, पछाड़ी माँ बाल हिला भी रही छे, आशका ने पासे आवे आ करो, भूलते भी मारी गली आवे आ करो, भूलते भी मारी गली आवे आ करो, भूलते भी मारी गली। थैंक यू। मेरी तरफ तो सब नू बहुत ज़्यादा प्यार ते सत श्री अकाल, प्यार परी सत श्री अकाल। ते मैं इहो बोलना चाहूँगी सब नू कि प्लीज़ तुसी हुम हुमा के पहुँचो, लोहड़ी का त्यौहार है और सारे अपनी फैमिली नाल बनाना चाहते ने, असी उत्थे बहुत सारिया तैयारियां कीतिया हुई हैं, बहुत अच्छा अच्छा खाना भी ड्रिंक्स ने एंड लोहड़ी लई मूंगफली रेवड़ी फुले हैगे ने। सो दिलबाग जी की परफॉर्मेंसिस हैगिया ने, नाल साडे हरप्रीत कौर एक सिंगर हैगे ने वो भी आ रहे ने जो ओपनिंग करेंगे, एंड नवीन प्रभाकर जी यू ऑल नो हिम पहचान कौन, सो टू मैनी पीपल आर कमिंग, जसविंदर अरोड़ा जी, उपासना सिंह जी, उन्हों का बेटा नानक सिंह, मैनी पीपल आर जॉइनिंग अस एंड आई वॉन्ट यू ऑल टू कम, प्लीज प्लीज बी देयर टुमारो एंड सी यू ऑल। थैंक यू जी, थैंक यू, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग टू द प्रेस कॉन्फ्रेंस। थैंक यू, थैंक यू। ये थोड़ा नीचे है ना, इसको नीचे उतार दो, पिक्चर अच्छी आएगी ना, और भी ज्यादा आ जाएगा, थोड़ा बार थोड़ा हेल्प कर देना सेंटर में। अरे आइए हमें पूल है, आ जाओ और क्या जैसे वेटिंग छोड़ के रखो, यहां पर बैठ के आ जाओ, हां हां बैठ के मोबाइल पर नहीं है। Wishing you all a very happy Lohri.